हेलो स्टूडेंट्स, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास फर्स्ट, हाउ आर यू ऑल? आई थिंक ऑल आर वेरी वेल. डियर स्टूडेंट्स, आई एम हियर विद द जीके वर्कशीट. एंड व्हाट इज द टुडेज वर्कशीट? टुडे वी हैव अबाउट व्हाट? फेमस प्लेसेस इन द वर्ल्ड. Famous places in the world. And as well as you remember yesterday, there was chapter 17. What was yesterday's chapter? 17. And that was about the mountain peaks. कल हम लोगों ने कुछ mountain peaks को learn किया था, read किया था with their location. उनके location के साथ. Okay? And now today we have a new chapter. The chapter number is chapter 18. And the name of the chapter is famous places in the world. Friends, today we will read about some famous places जो कि हमारे कहाँ हैं in the world. ठीक है ना? World के भी संसार के कुछ famous places के name हैं जिनको आज हम लोग read करेंगे with the pictures. Okay? We have pictures also. We will see to this picture and then we will write about their name. Okay? So let me tell you first. Page number is there 18. So everyone, let's take out the page number 18. All of you take out the page number 18 in your GK book. Have you taken out? Okay, fine. Now we will start our today's worksheet, which is about the identify the following famous places of the world and write their names. Take help from the clues given in the box. Identify the following famous places means you have to identify some famous places of the world and write their names. And how will you identify? By looking these pictures. Okay? And you have a help box also. Take help from the clues given in the box. And you can take help by giving these clues. Okay? Is clues ki help se aap correct picture ko, appreciate picture ko, suitable pictures ki jo bhi name hai, un sare name ko unke below, unke down pe write karenge. Clear? Okay. So start now. Chale start karte hai. First of all, we will read about all these places name. पहले हम लोग places के name read कर लेते हैं. First is about Lotus Temple. Second, Sydney Opera House. Next, Easter Island. Next, Disneyland. Next, Burzul. Okay, Arab. Next, Stonehenge. Next, Lowry Museum. Next, Isil World. Next, Little Mermaid. Okay, these are your famous places name. जो कि कहाँ हैं? They are situated in the world. Now we will move to the today's exercise. चलिए आज हम लोग first exercise को देखते हैं. Start from now. Yes, so let's start from here. First one. Students, there is a picture. Just like your previous exercise, there was also some mountain peaks, na? वहाँ पे भी आपके कुछ माउंटेन पीक्स थे जो कि आप लोगों ने करेक्ट ऑप्शन के साथ उसको टिक किया था. द सेम थिंग इज ऑल्सो देयर बट दिस चैप्टर इज डिफरेंट फ्रॉम दैट चैप्टर. ओके, इन द चैप्टर वी हैव सम फेमस प्लेसेस नेम. ओके, देखिए यहाँ पे पिक्चर है ना, यहाँ पे देखिए पिक्चर बनी हुई है. हैव यू सीन टू दिस टाइप ऑफ पिक्चर एनी वेयर? क्या आप लोगों ने कहीं देखा है इस टाइप की पिक्चर्स को? Those who have visited to Denmark, only they can what? They can see to this picture. Denmark है ना, ठीक है. ये जो picture है वो कहाँ पर located है? देखिए students, इन सारे जो famous places हैं इनके क्या दिए हुए name भी दिए हुए हैं और ये कहाँ पर situated हैं ये भी दिया हुआ है. So it is situated in Denmark. And which type of picture is it? What is the name of this? What is the name of this place? This place name is Little Mermaid. Okay, Little Mermaid name is there. And second one you have a picture you can see. Okay, and it's situated in Australia. Okay, and what is the name of this place? The name of this place is Sydney Opera House. Sydney Opera House. First Little Mermaid, next Sydney Opera House. Now move to the next one. Next की तरफ move करते हैं.
Next, there is a place which is in England. And what is the name of this place? Name of this place is Stonehenge. Okay? Stonehenge. Kya name hai? Stonehenge. Okay? यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे कुछ पिक्चर्स बने हुए हैं. दे ऑल आर मेड फ्रॉम स्टोन्स. स्टोन्स के कुछ पिक्चर्स हैं, दैट्स व्हाई देयर इज द नेम अबाउट स्टोनहेंज एंड इट्स इन इंग्लैंड. मूव टू द नेक्स्ट. नेक्स्ट तरफ मूव करते हैं. यू कैन सी देयर इज अ पिक्चर लाइक टावर एंड इट्स इन यूए. इट्स सिचुएटेड इन यूए. एंड व्हाट इज द नेम ऑफ दिस प्लेस? क्या नेम है इस प्लेस का? बुर्ज अल अरब. बुर्ज अल अरब. ठीक है, इस प्लेस का नेम है बुर्ज अल अरब. एंड द नेक्स्ट वन पॉइंट यू हैव, एज यू कैन सी द पिक्चर जस्ट लुकिंग लाइक द लोटस. आप लोगों ने लोटस देखा होगा ना. लोटस की क्या होती है, जो इमेज होती है, जो बनावट होती है, वो बिल्कुल ऐसी होती है ना. इट्स लुकिंग लाइक द लोटस. ये क्या है आपका? इट्स योर लोटस टेम्पल. विच प्लेस इज दिस? लोटस टेम्पल विच इज सिचुएटेड इन इंडिया. इट्स लोकेटेड इन इंडिया, जो कि इंडिया में लोकेटेड किया गया है. नेक्स्ट नेक्स्ट पिक्चर यू हैव अ न्यू पिक्चर एंड दिस पिक्चर इज इन फ्रांस. द लोकेशन ऑफ दिस पिक्चर इज इन फ्रांस एंड द नेम ऑफ दिस प्लेस इज लॉरी म्यूजियम. कौन सी म्यूजियम है ये? लॉरी म्यूजियम. ठीक है, नेक्स्ट की तरफ मूव करते हैं. नेक्स्ट आपका है, देयर इज अ पिक्चर लाइक मैन्स आर देयर. ऐसा लग रहा है ना कि कुछ मैन है. दे आर स्टैंडिंग स्टेप बाय स्टेप. यहाँ पे देखिए स्टेप लग रहा है. फर्स्टली देयर इज वेरी शॉर्ट, शॉर्टर एंड देन टॉल, टॉलर एंड एट लास्ट यू आर गेटिंग द टॉलेस्ट, टॉलेस्ट पर्सन. ठीक है, तो ये किस, इसकी लोकेशन क्या है? इसकी लोकेशन है चिले. एंड व्हाट इज द नेम ऑफ दिस प्लेस? इस प्लेस का नेम क्या है? ईस्टर आइसलैंड. नेम ऑफ दिस प्लेस इज ईस्टर आइसलैंड. ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट देयर इज अ पिक्चर एंड दिस पिक्चर इज अबाउट विच इज इन यूएसए एंड दिस पिक्चर्स नेम इज डिस्नी लैंड. डिस्नी लैंड जो कि कहाँ है? यूएसए में, जो कि यूएसए में लोकेट किया गया है. ठीक है, नेम ऑफ दिस पिक्चर इज डिस्नी लैंड. एंड द लास्ट पिक्चर इज अबाउट विच इज ऑन नाइन एंड इट्स ऑल्सो सिचुएटेड इन इंडिया इज कॉल्ड एसिल वर्ल्ड. एसिल वर्ल्ड क्या नेम है? एसिल वर्ल्ड. ठीक है, तो स्ट्रेंड्स ये आज के आपके कुछ फेमस प्लेसेस हैं जो कि कहाँ पाए जाते हैं इन द वर्ल्ड. मीन्स ये सारे संसार के वर्ल्ड के कुछ फेमस प्लेसेस हैं. ठीक है, और इनके साथ साथ ये जहाँ भी लोकेटेड हैं इनके नेम को भी ऑलरेडी मेंशन किया गया है जिस बिलो टू दीज पिक्चर्स एंड नेम. क्लियर, तो चलिए एक बार फिर से हम लोग इसको रिस्टार्ट कर लेते हैं. इसको एक बार फिर से रीड कर लेते हैं, देन यू कैन रीड एंड लर्न इट वेरी इजली बिकॉज देर आर लिटिल बिट हार्ड वर्ड्स. ठीक है ना, तो आप लोग कन्फ्यूज नहीं होंगे. लेट्स स्टार्ट टू रीड विद मी ऑल दी वर्ड्स. फर्स्ट वन इज अबाउट लिटिल मरमेड. ठीक है, नेक्स्ट सिडनी ओपेरा हाउस. नेक्स्ट इज अबाउट विच इज इन इंग्लैंड स्टोनहेंज. स्टोनहेंज क्लियर. नेक्स्ट पे आइए बुर्ज अल अरब विच इज इन यूए. एंड नेक्स्ट वन इन इंडिया दैट इज That place name is Lotus Temple. Lotus Temple. Next आपका है जो कि फ्रांस में है and that place name is लॉरी Museum. लॉरी Museum. ठीक है, next पे आइए. Next आपका है ईस्टर आइसलैंड and it's in चिले. ईस्टर आइसलैंड and the next is that Disneyland. It's in USA. The location of this place is in USA. Disneyland. And the last one you have, which is in India, that place called the Asil World. Asil World. कौन सा place आपका ये है?
as in world. Okay students, now as well as I have written, I have done these all the names below to these pictures. Now it's your time to turn to, let's start to fill your book by using this worksheet, okay, very clearly and very nicely in your टेक्स्ट बुक. आप सब लोग अपने अपने टेक्स्ट बुक में इस एक्सरसाइज को अच्छी सी हैंड राइटिंग में विद द करेक्ट स्पेलिंग. अगर आपको स्पेलिंग में प्रॉब्लम होती है देन आप यहाँ से, यहाँ देखिए, यहाँ से आप हेल्प ले सकते हैं, ठीक है ना. इस हेल्प बॉक्स से आप हेल्प ले लीजिएगा, ठीक है ना. हेल्प बॉक्स से हेल्प ले लेंगे एंड हेल्प लेकर के अच्छे से करेक्ट स्पेलिंग के साथ इसको कंप्लीट कर लेंगे. एंड आफ्टर कंप्लीटिंग यू हैव टू रिवाइज अबाउट योर प्रीवियस चैप्टर्स ऑल्सो. और इसको कंप्लीट करके आप अपने वर्क को स्कूल एप्लीकेशन में सेंड करेंगे और प्रीवियस एक्सरसाइज को रिवाइज भी करेंगे. क्लियर? ओके, सो लेट्स स्टार्ट टू डू योर टूडेज वर्क विच इज़ अबाउट योर फेमस प्लेसेस, ओके, विच आर इन द वर्ल्ड. Clear? Okay. Now next day we will meet with a new chapter with new topic. So till then, thanks to all. Have a good day.